चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल के 13वें सीजन के लिए चेन्नई पहुंच चुके हैं। 38 साल के महेंद्र सिंह धोनी चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में सोमवार से अन्य खिलाड़ियों के साथ ट्रेनिंग शुरू करेंगे। आईपीएल 2020 की शुरुआत 29 मार्च से होगी। पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स और मौजूदा चैंपियन मुंबई इंडियंस के बीच मुंबई में होगा। धोनी की टीम के साथ ही सुरेश रैना, अंबती रायडू और अन्य खिलाड़ियों के साथ 19 मार्च तक ट्रेनिंग होगी। आईपीएल के शुरू होने से पहले वो ब्रेक लेंगे और फिर वापस लौटेंगे। चेन्नई सुपर किंग्स ने रविवार को विश्व कप विजेता कप्तान के शहर में पहुंचने की एक तस्वीर ट्वीट की। थाला धोनी ने चेन्नई सुपर किंग्स को आईपीएल इतिहास की सबसे सफल टीम बनाया है। आपको बता दें कि आईसीसी विश्व कप 2019 में न्यूजीलैंड के हाथों मिली हार के बाद से महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट से दूर है। तब से उनके संन्यास को लेकर कई अटकलें लगाई जा रही हैं। हालांकि इसको लेकर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। धोनी ने अपना आखिरी वनडे 9 जुलाई 2019 को खेला था। बड़ी बात यह है कि इस बार आईपीएल में महेंद्र सिंह धोनी की नज़र टी20 वर्ल्ड कप पर जगह बनाने पर हो। बड़ी बात यह है कि अगर महेंद्र सिंह धोनी की परफॉर्मेंस अच्छी होती है तो टी20 वर्ल्ड कप में उनकी वापसी पूरी तरीके से पक्की हो जाएगी। अब देखना दिलचस्प होगा कि किस तरीके से धोनी की वापसी होती है। एलडी न्यूज़ रूम की रिपोर्ट।